वेलकम गाइस, वेलकम टू माय चैनल टेक ट्रिक्स। आपका मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। ये मेरे पास कॉल्स आ रही हैं कि इस किट में जो है वो ड्राइव की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही। आज मैं आपके लिए फिर लेके आया हूँ इलेक्ट्रा लुमिनस इलेक्ट्रा का इन्वर्टर। और इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये अम्पेयर बहुत ज़्यादा ले रहा है और हमिंग की साउंड कर रहा है। ये देखिए, बैटरी से डिस्कनेक्ट करते ही 30 एम्पेयर के ऊपर जो है वो एम्पेयर ले रहा है और हमिंग की साउंड कर रहा है। आज हम इस इन्वर्टर की ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो गाइस, जैसे मैंने पहले भी आपको वीडियो में बताया हुआ है कि ये प्रॉब्लम रहती है जब आपकी ड्राइव जो है वो सभी चैनल 4 चैनल जो है इसमें उस पर प्रॉपर नहीं बन रही होती। तो आइए खोलते हैं इस किट को और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो देखने से पहले तो आइए हम इसकी ड्राइव चेक करते हैं। ये देखिए, इस चैनल पे जो है वो मेरी ड्राइव जो है वो नहीं आ रही है। मैं मल्टीमीटर आपको यहाँ से दिखाई देगा। मल्टीमीटर ये देखिए, यहाँ से ये चैनल पे ड्राइव जो है वो आ रही है। ये देखिए, और इस चैनल पे जो है वो इस चैनल पे जो है ड्राइव नहीं है। ये देखिए, यहाँ से चेक करते हैं ड्राइव हम। इस चैनल पे मेरी ड्राइव ओके है और इस चैनल पे मेरी ड्राइव जो है वो नहीं बन रही है। तो गाइज़, जैसे कि आप लोगों ने मेरे को कमेंट किए हैं कि आपके ये जो ट्रांजिस्टर हैं ये सारे चेंज कर दिए हैं आप लोगों ने, लेकिन आपकी ड्राइव फिर भी नहीं बन रही है। तो गाइज़, आपने ये जो रेजिस्टेंस है, जैसे मैं आपको कोडिंग बता रहा हूँ, आपने वो सारी चेक करनी है। अगर वो वैल्यू शिफ्ट है उनकी तो आपने चेंज कर देनी है। जैसे R20, R63, R71 जो इसके ऊपर कोडिंग होगी आपकी 2201, यानी कि ये 2.2K की है। R71 जो है उसके ऊपर कोडिंग है 4701 जो कि 4.7K की है। और R69 जो वो 1001 जो है वो 1K की है। और R36 जो है 1002 यानी कि 10K की है। R67, R64 जो है वो 15 ओम की रेजिस्टेंस है जो कि मॉसफेट की ड्राइव को लगी हुई है। ये तो ख़राब होती है, आपने चेंज करनी है। और जो इसके साथ में डायोड लगे हुए हैं, जैसे डायोड D5, D7, D12 और D11, ये चारों चैनल्स पे 4 डायोड लगे हुए हैं। इसकी जगह पे आप 4 या 7 जो है वो लगा सकते हैं। तो गाइज़, इस केस में भी, इस इन्वर्टर में भी यही दिक्कत थी कि मेरे जो ट्रांजिस्टर थे वो मैंने सारे इसके चेक किए जो कि ठीक थे बिल्कुल। ट्रांजिस्टर जो है वो आप लोगों ने क्या करना है, ये देखिए मेरी ड्राइव बन गई है यहाँ पे। तो इसमें प्रॉब्लम क्या निकली मैं आपको बताता हूँ।
कि ये जो ट्रांजिस्टर थे ये सारे ठीक थे, मैंने एक साइड से निकाल के चेक किए थे, और ये डायोड तो जो था वो ओपन था, ये डायोड था ये ओपन था। ये देखिए इस पर कोडिंग दी हुई है D5 जो डायोड था वो ओपन था, और इसकी जगह पे मैंने 4007 नॉर्मली जो डायोड आपके पास अवेलेबल रहते हैं मैंने वो लगा दिया है, तो मेरी ड्राइव जो है उसके साथ में ओके हो गई है। तो गाइज़ आप लोगों ने इस सर्किट को ड्राइव बनाते समय इसको पूरे ध्यान से हर एक रेजिस्टेंस की वैल्यू चेक करनी है। पहले तो आपने ट्रांजिस्टर चेक करने हैं, या ट्रांजिस्टर आपने चेंज कर ही दिए हैं, तो उसके बाद में आपने हर कंपोनेंट इसका डायोड से लेकर रेजिस्टेंस तक, और रेजिस्टेंस से लेकर आपने ट्रांजिस्टर तक सब जो है वो ओके करने हैं। तो आइए मैं अभी आपको लगा के बताता हूँ। मैं इस किट को अभी कनेक्शन कर रहा हूँ इसके। ये देखिए मैंने इसको इंस्टॉल कर दिया। अभी देखते हैं कि ये खाली कितने एम्पीयर ले रही है। अभी ऑन नहीं हुआ, अभी एक वायर लगानी बाकी है। ये देखिए मेरा इन्वर्टर ऑन हो गया, और ये देखिए बिल्कुल भी ये लोड जो है वो नॉर्मल चल रहा है, लोड नहीं दे रहा ज़्यादा। और अभी मैं इसके ऊपर 500 वाट की जो हैलोजन लाइट है वो चला के दिखाता हूँ आपको। ऑन हो गई है, और लोड भी जो है वो 30 एम्पीयर के पार पहुँच गया, और इन्वर्टर जो है वो ओके हो गया है हमारा। तो गाइज़ मेरी वीडियोस को सपोर्ट करते रहिए, लाइक करते रहिए, और आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो आपकी प्रॉब्लम, तो मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने का हल करूँगा। चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।